बच्ची की निर्मम हत्या का पर्दाफाश कराने की मांग कर सर्व समाज हिताय मोर्चा ने एसपी को पुलिस ऑफिस को दिया ज्ञापन। शाहजहांपुर पुलिस अधीक्षक कार्यालय परिसर का है, जहां बुधवार को दिन में करीब 12 बजे सर्व समाज हिताय मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष गुलाम मोहम्मद नबी आजाद के नेतृत्व में पदाधिकारी इकट्ठा हुए। इसके बाद पुलिस अधीक्षक को एक ज्ञापन दिया गया, जिसमें बताया गया कि थाना क्षेत्र के ग्राम बरुआ बुजुर्ग में बीते दिनांक 24/11/2022 को दिन के लगभग 3 बजे एक बच्ची की निर्मम हत्या कर शव गन्ने के खेत में फेंक दिया गया था। काफी समय बीतने के बाद भी अभी तक उक्त घटना का खुलासा नहीं किया गया है, जो अपने आप में एक सवाल खड़ा कर रहा है। मोर्चे ने पुलिस अधीक्षक से जनहित एवं न्याय हित में मांग कर उक्त घटना का तत्काल खुलासा कर हत्यारों की गिरफ्तारी की मांग की है। साथ ही कहा है कि जो भी घटना में दोषी हो उन्हीं के खिलाफ कठोर कार्रवाई हो। किसी निर्देश को बेवजह परेशान न किया जाए, न ही किसी को फंसाया जाए। मोर्चे ने घटना का जल्द खुलासा न होने पर जनहित एवं न्याय हित में पीड़ित परिवार के साथ उग्र आंदोलन, भूख हड़ताल आदि करने की भी चेतावनी दी है। इस दौरान ज्ञापन देने वालों में हरिओम इंद्रपाल, शेखर, राम स्वरूप, राम रतन, लाला राम, उर्मिला देवी, अर्चना, उषा देवी, मोहम्मद लईक, मोहम्मद नाजिम आदि लोग मौजूद रहे। ये किस संबंध में ये ज्ञापन आप लोग देने आए, क्या पूरा मामला है? ऐसा है, ये कांट थाना क्षेत्र के ग्राम बरुआ का मामला है। बरुआ बुजुर्ग, जहाँ पर हरिओम की लड़की पुष्पा का जो है 24/11/2022 को बेरहमी से कत्ल कर दिया गया था, जिसका आज 1.25 महीना हुआ है। मोर्चा ने कई बार पुलिस थाना कांट से संपर्क किया, उसके बावजूद अभी तक इनका कोई केस का खुलासा नहीं हुआ है। मैं कल गया था इनके गांव में, सर्वे भी किया और थाना कांट से भी मिला, लेकिन उसके बावजूद अभी तक कोई खुलासा नहीं है। हम लोग आज कप्तान साहब से मिलने आए हैं कि इसमें, क्योंकि योगी जी की सरकार जीरो टॉलरेंस पे चल रही है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के अभियान पर चल रही, लेकिन उसके बाद भी ये 1.25 महीना हो गया, जिस पर अगर ये बच्ची की हत्या का अगर खुलासा नहीं हुआ तो ये एक अपने आप में सवाल है, ये कुठाराघात है। इसलिए आज हम लोग कप्तान साहब से मुलाकात करने आए हैं और उनको ज्ञापन देने आए हैं कि अगर जो 1 सप्ताह के अंदर अगर इस प्रकरण का पूरी तरीके से खुलासा करके और आरोपियों को जेल नहीं भेजा जाता है तो हम लोग आंदोलन के लिए बाध्य होंगे। और इसमें हो सकता है न्याय की यात्रा हम लोग योगी जी के तक पैदल पद यात्रा यहाँ से लखनऊ करें और पूरे प्रदेश में चलाना चाहिए।